नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बिटन हेल्थ टिप्स में। आप जो स्क्रीन पे पौधा देख रहे हैं, बेल देख रहे हैं, ये झाड़ी नुमा बेल है, पौधा है। देख सकते हैं आप इसको, ये देख लीजिए, ऐसा है ये, अपने सारे चढ़ते में। ये बेल है, ये मुलेठी की बेल है। आप देख लीजिए, जो इसका पत्तों को भी खाओगे ना आप, पत्तों को खाओगे, इसमें मीठा मीठा रस, मीठा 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 स्वाद होगा इसमें, बहुत ही अच्छा। थोड़ा कसेला होगा और मीठा स्वाद होगा, बहुत अच्छा काम करता है भाई मुलेठी का। ये गले की खराश, खांसी, जुखाम, नज़ला, वायरल इन्फेक्शन, इनमें बहुत अच्छा काम आता है। जी हाँ, बहुत अच्छा पौधा है ये। इसकी डंडी देख लीजिए, ये ऐसी होती है, ये देख लीजिए। जब जमती है ये तो हरी रहती है, पक जाती है तो ये ऐसी हो जाती है, देख लीजिए। इसके जो जड़ है जो इसकी मुलेठी की, ये बहुत काम आती है। ये मुलेठी की जड़ है, यही काम करती है। आप पहचान लीजिए। जो इसके फूल अब आगे चल के अगले महीने में खिलने लगेंगे। हम आपको इसके फूल भी दिखाएंगे, फल भी दिखाएंगे। जी हाँ, बहुत अच्छा पौधा है ये भाई त्वचा रोगों में भी काम करता है। खांसी जुखाम, इनमें तो बहुत अच्छा ही काम करता है ये। जिसको भी गले में खराश आ गई है, खांसी हो रही है, जुखाम है, इसके पत्ते ही काफ़ी है इसके लिए। इतना अच्छा पौधा है ये, आप देख सकते हैं। हम इसे खा रहे हैं, मीठा मीठा स्वाद है इसका, आप देख सकते हैं। जिसको भी खांसी जुखाम या गले में खराश है, इसके पत्ते चबाइए और अपनी सर्दी जुकाम दूर भगाइए। मुलेठी का पौधा है, पहचान लीजिए। पत्ते ऐसे होते हैं, देख लीजिए भाई। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो। पसंद आई है तो फिर लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि और लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। धन्यवाद।